हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय रील्स। हमने अभी विजिट किया है इब्राहिम भाई के यहाँ बोगा गॉड फार्म में वापी। उनसे जानते हैं कि कौन सी नस्ल में और कौन सी डिटेल्स में बकरे रहने वाले हैं। बहुत ही माशाल्लाह बकरे रहने वाले हैं यहाँ के। सलाम वालेकुम इब्राहिम भाई, वालेकुम सलाम। अपने पास कौन सी नस्ल के बकरे हैं? कोटा है, मालवा है, सोजत है, गुजरी है, पंजाब है। टोटल कितने बकरे सेल करने के आपके पास? अंडुल के अंदर है तकरीबन 15-16 जितने। 15-16 कितने? हाँ। तो आप मेरे वीडियो में बने रहे, हम आपको एक एक करके सब बकरे की डिटेल्स और बकरे की प्राइस जो है वो आपको बताते हैं। इब्राहिम भाई, ये क्या डिटेल्स में रहने वाला है बकरा? ये मालवा है, 37 की हाइट है और ये 70 केजी के अप्रॉक्स है। और कितने दांत का बकरा है? 6 दांत। क्या प्राइस रहने वाला है इसकी? इसकी अपने कोट कर रहे हैं 47। 47 फाइनल प्राइस है या कुछ हो जाएगा? स्लाइडली नेगोशिएट होगा। नेगोशिएट बोले तो स्लाइडली, 47 बोला है तो 40, वैसा सब नहीं, स्लाइडली 1000-2000 रुपए का मान सामान होगा। तो गाइस बहुत माशाल्लाह बकरा है। और बकरे की स्ट्रक्चर बताओ, कलर पैटर्न बताओ। ए बेटा, चेहरा, झालर, कलर पैटर्न, पेटी, हर चीज का कंप्लीट बकरा है और वैक्सीनेटेड है। फार्म के सेट बकरे हैं। प्रेम भाई, ये क्या डिटेल्स में रहने वाला है? ये कारोली कोटा है और ये भी 6 दांत, 77 केजी आया है और 37 की हाइट है। क्या और प्राइस रहने वाली है उसकी? इसकी फाइनल प्राइस है 55 फाइनल रहने वाली है। फाइनल। और इसका चेहरा बताओ, झालर दिखाओ। क्वालिटी चीज का अगर किसी को कुर्बानी करनी हो ना, क्वालिटी, तो वो आए एक बार बोगा गोट फार्म पे। अंडुल की क्या क्वालिटी होती है ना, वो हम बताएंगे इंशाल्लाह। गाइस आप भी विजिट करें बोगा गॉड फार्म पे। ये कोटा क्या डिटेल्स में रहने वाला है? ये 6 दांत, 80 केजी। ठीक है जी। हाँ, और 38 की हाइट है। फ्रेम बताओ, बकरे की लेंथ बताओ। लेंथ अगर एक साल कोई पलटी करना चाहे तो वो पलटी लायक की भी चीज़ है। चेहरा, सिक्के, कान, कलर पैटर्न, पेटी, कोई चीज़ में बकरे में कमी नहीं है। क्या प्राइस रहने वाली है उसकी? इसकी 65 फाइनल प्राइस रहने वाली है। फाइनल प्राइस। ये कोटा क्या डिटेल्स में रहने वाला है? ये भी 6 दांत, 70 केजी, 37 हाइट। और ये सब बकरे फार्म के सेट है, वैक्सीनेटेड के। लेके जाके जो बीमारी वगैरह होती है ना, वो इन बकरों में इंशाल्लाह नहीं आएगी। कलर पैटर्न बताओ, स्ट्रक्चर बताओ। ये देखो बकरे की फर क्वालिटी, कलर पैटर्न, ब्यूटी। अगर ब्यूटी कोई पसंद करता है ना, तो वो उसके काम की चीज़ है ये। क्या प्राइस रखी है उसकी आपने? इसकी 53 53 फाइनल प्राइस। स्लाइडली नेगोशिएट होगा, स्लाइडली। ये कोटा क्या डिटेल्स में रहने वाला है? ये भी 6 दांत, 70 केजी और 37 प्लस हाइट है। कलर पैटर्न और हर चीज के जो कंप्लीट जानवर बोलते हैं ना, कलर पैटर्न, कान, या अपने वहाँ का कोई भी लोकल जो रहता है ना, ब्रीडिंग करवाते हैं, चीज दिखाओ। ब्रीडिंग के लायक की चीज है। क्या प्राइस रखी है उसकी आपने? ये फाइनल अपने दे देंगे 55। 55 फाइनल है। हाँ। क्वालिटी चीज है, मतलब कुछ भी लाके सेलिंग वाला नहीं है। क्वालिटी चीज है, अगर जो समझ सके वही कांटेक्ट भी करे और जिनको लेना हो वही कांटेक्ट करे। प्रेम भाई, ये पंजाब की क्या डिटेल रहने वाली है? ये भी 6 दांत, 85 केजी और 41 की हाइट है। 41 की हाइट है। यस। क्या प्राइस में रहने वाला है ये? ये फाइनल 60,000। 60,000 फाइनल रहने वाला है। बकरा ये ना खुद को शो नहीं कर रहा है, बाकी ये अगर कोई लेके, अब बताओ बकरा, अब बताओ, जगह बताओ। प्रेम भाई, अपना ये मालवा जो है वो क्या डिटेल्स में रहने वाला है? ये 6 दांत, ये भी 6 दांती में। 67 केजी और ये 36 प्लस की हाइट है। और कलर पैटर्न, रुबाब, हर चीज बकरे के अंदर कूटी हुई है। गले की झालर बताओ ना आया भाई। ये तो दोरी के चक्कर में बकरा दब रहा है, बाकी बकरा लुक,
पेटी, हर चीज का कंप्लीट है माशाल्लाह। क्या प्राइस में रहने वाला है बकरा? ये फाइनल 45 फाइनली रहने वाला है ना? फाइनल। भाई ये मालवा क्या डिटेल्स में रहने वाला है? ये पांचवा छठा दांत फ्रेश किया है बच्चे ने, और ये 53 केजी के लमसम है। 53 केजी। हाँ, पर ब्यूटी है ऐसा, कलर पैटर्न, चेहरा, सिक्के, कमान, वो एक रुबाब बोलते हैं ना अंडुल के अंदर आया भाई, ये वो है माशाल्लाह। क्या प्राइस में है ये बकरा? ये आस्किंग नहीं, फाइनल एक ही प्राइस रहेगी 35,000। फाइनल 35। हाँ, दिखाओ जानवर दिखाओ। चीज है अल्हम्दुलिल्लाह, अपने पास ऐसा कोई भी आएगा ना बराबर जो शौकीन है, शौकीन लोग के लिए है ये वीडियो। उसके लायक की हर चीज है अल्हम्दुलिल्लाह। वो बच्चे का भी चेहरा बताओ, नर चेहरा बोलते ना, नर, वो नर चेहरे के बच्चे हैं माशाल्लाह। भाई लगता है ये सोजत का लॉट अभी आया है। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह आइया भाई, ये अभी जस्ट मतलब 3 साढ़े 3 बजे आया है, और ये काफ़ी दूर से सफ़र करके आया है। इंशाल्लाह अपने अगर कोई कस्टमर आपके उससे आएंगे तो ये वॉश होके, इनको 2 दिन से ना पानी गया है ना चारा गया है, ट्रैवलिंग में नहीं देते। अब ये 2-4 दिन बाद जब इनके प्रॉपर उरूज पे आएंगे ना, तब इंशाल्लाह देखने आना ये बकरे मैं बताऊंगा। खाली शो कर रहा हूँ बकरे। 95 केजी, बहुत हेवी बकरे रहने वाले हैं। थकान में है बकरे, 2 दिन के स्ट्रेस में है बकरे। । 110 केजी, एक वॉश और 2 टाइम इनको प्रॉपर खाना जाएगा, फिर बकरे रंगत बताएंगे। ये बकरा दिखाओ, ये बकरा दिखाओ। सोजत के अंदर कोई बोलता है ना क्वालिटी, तो क्या क्वालिटी होती है इंशाल्लाह एक वॉश के बाद और 4 दिन बाद ये बकरों के अंदर हम बताएंगे। वो भी ट्रैवल करके आए इसलिए भी ऐसे लग रहे हैं। हाँ, ये दूर से आए हुए हैं। बाकी ये बकरे का डब दिखाओ ना, डब। नर चीज है, नर लोगों के काम की नर चीज है। ये मालवा क्या डिटेल्स में? ये 6 दांत, 80 केजी और 37 की हाइट। और क्या प्राइस में रहने वाला है? ये 68 फाइनल है? फाइनल है। कलर दिखाओ ना, मक्की चीना कलर मालवे में कहाँ आता है या भाई? आता है? नहीं आता है। हाँ, सिक्के दिखाओ, स्ट्रक्चर दिखाओ, और बहुत गर्म है बकरा। देखो, इसका नाम है मस्टैंग। मस्टैंग। प्रेम भाई अपना जो ये गुजरी है वो क्या डिटेल्स में रहने वाला है? ये 6 दांत, 39 हाइट और 75 केजी। क्या प्राइस में रहने वाला है? इसकी फाइनल प्राइस आएगी 58,000। फाइनल है? फाइनल है। और ये बार बड़े बकरे बहुत कम है, अगर जो बड़े बकरों का शौक करता हो ना वो आ जाए, ऐसा उनके काम की चीज है। भाई अपने जो ये सब सोजत है जी, वो क्या डिटेल्स में रहने वाले हैं? ये 2 दांत, कोई बकरा 4 दांत है। 40 किलो से लेके अंदर 65-70 केजी तक का जानवर है। और ये वजन पे है ना? ये केजी के हिसाब में देंगे, 575 रुपीज पर केजी। और मोस्ट ऑफ बकरे गुलाबी है इसके अंदर। आप एक बार बता दो, ये देखो, ये चीज दिखाओ, 4 दांत। ये देखो, 2 दांत। ये केजी के हिसाब से, ये केजी के हिसाब में सोजत का लॉट है। दिखाओ एक यूनिक कलर और एक यूनिक चीज दिखाता हूं आपको। माशाल्लाह बहुत अच्छा कलर है, ऐसा तो दिखने को भी नहीं मिलता है। नहीं मिलेगा आया भाई, ये चीज देखने नहीं मिलेगी। ये 2 दांत पे है, 55 केजी प्लस है ये। कलर पैटर्न दिखाओ। बाल अभी इनकी हेयर ग्रोमिंग हुई है बराबर, जब बाल आ जाएंगे ना तो ये कलर बहुत यूनिक दिखेगा।